पहाड़ी औरतों के सिर पे रखे घास के बोझ तले। और जब सांझ को गोधूली बेला में आते हैं पशु पक्षी आशियानों में लौटकर, तो सूरज को भी कर देती है विदा अपनी रसोई में चूल्हे की आग जलाकर। पहाड़ी औरतें रखती हैं बनाकर यादों को कुटियारी, और जब कमर झुक जाती है उनकी तो समूह बनाकर सौंप देती हैं वो कुटियारी अपने नाती पोतों को। पहाड़ी औरतें असमय ही हो जाती हैं बूढ़ी, क्योंकि उन्हें होता है तजुर्बा चढ़ाई का और रफ्तीली ढलानों का भी। पहाड़ी औरतों के चेहरे की झुर्रियों में पूरा पहाड़ दिखाई देता है। पहाड़ी औरतों के चेहरे की झुर्रियों में पूरा पहाड़ दिखाई देता है। लदा होता है उनके कांधों पर बोझ पहाड़ के जैसा। पहाड़ी औरतें नहीं डरती चढ़ाइयों को देखकर, नहीं डरती चढ़ाइयों को देखकर, यूं ही नहीं घबराती उतरती रपटी डंडियों पर चलने से, क्योंकि वो रोज ही भरती है कुलाचे किसी कस्तूरी मृग सी इन रास्तों पर। असल में पहाड़ी औरतें रखती हैं एक पूरा पहाड़ अपने अंदर। असल में पहाड़ी औरतें रखती हैं एक पूरा पहाड़ अपने अंदर। उनके गुठियार में लिखी होती है पहाड़ की पीड़ाएं, उनकी गुठियार में लिखी होती हैं पहाड़ की पीड़ाएं। मैं मूलतः प्रेम की कवि हूँ। एक प्रेम कविता सुनाती हूँ। मृत्यु का आह्वान करती प्रेम में डूबी स्त्री का दुख, तुम क्या समझोगे परमपिता? कैसे चीनोगे उसकी मर्मांतक पुकार कि केवल प्रेम की ऐष्णा से सायुज्य होना चाहता है उसके हृदय का विकल चातक। दैहिक कामनाएं क्षरित होती जा रही, यौवन का पुष्प कुमलाने को है, नहीं करती आत्मा किसी भी भौतिक वस्तु की अभ्यर्थना। जिह्वा लरज उठती है किसी और नाम के उच्चारण से भी, किसी